हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान ज़फ़र। वेलकम करता हूं आपको किचन गार्डनिंग 2 पर। आज मैं आपको बताने वाला हूं झाग, कटल बोन झाग के बारे में और बजी बर्ड्स के यंग और डट की आइडेंटिफाई कैसे करते हैं बताता हूं मेल की। तो देखें, जो अडल्ट है उसका हेड बड़ा होता है, बी उसकी आँखों के साइड में शेड वाइट शेड होता है, सी उसकी नोज़ ब्लू होती है, डी उसके जो ब्लैक डाउट्स होते हैं। यंग के ए उसका हेड थोड़ा छोटा होता है, बी उसकी आँख फुल ब्लैक होती है, वाइट शेड नहीं होते, सी उसकी नोज़ होती है पिंकिश होती है, डी उसके शेड डॉट्स होते हैं वो ब्लैक होते हैं, मतलब कम हल्के होते हैं ब्लैक। तो ये है इनके आइडेंटिफाइड अडल्ट और यंग की। फीमेल की नोज़ ब्राउन होती है और सेम बाकी तो ये होता है, उसको नोज़ ब्राउन होती है बस। तो आपको आप सीड मिक्स दिखाता हूँ उसका। यह सीड मिक्स पे कंगनी है, बाजरा है, गंदम है, या आप इसका कॉम्बिनेशन बना के डालेंगे बर्ड्स को बहुत अच्छा होगा। हफ्ते में 2 दफ़ा पालक डालें, गोभी के पत्ते ग्रीन डालें तो बहुत खुश रहेंगे। पालक से आयरन मिलेगा और एग देंगे। तो आपको वुड नेस्ट दिखाता हूँ। वुड नेस्ट बहुत अच्छा होता है एग फर्टाइल रहने के लिए। नस्बत उस मटकी मिट्टी की होती है, वो ठंडी होती है, गर्मी में ठंडी होती है ना अंदर से, तो उसमें एग फर्टाइल रहना 50% एग रहेंगे, 50% एग ख़राब हो जाते हैं। वुड नेस्ट में 90% चांस है कि वुड में फर्टाइल एग रहते हैं। जो नेचुरल है, नेचुरल बजी का है तो वुड है, तो उसमें एग अच्छे फर्टाइल भी रहेंगे। 10% इसमें भी ख़राब होते हैं, ये नहीं कि इसमें नहीं होते, इसमें भी ख़राब होते हैं। नेस्ट अंडे ख़राब होते हैं, लेकिन मटकी से बहुत कम ख़राब होते हैं। मटकी तो ठंडी होती है ना, पाकिस्तान में, इंडिया में मटकी यूज़ करते हैं, कोई वुड नेस्ट भी यूज़ करता है। वुड नेस्ट मैं आपको प्रेफर करूँगा, वुड नेस्ट बहुत अच्छा है। वुड नेस्ट आप यूज़ करें बर्ड्स में, बजी बर्ड्स में, लव बर्ड्स से वुड नेस्ट बहुत अच्छा रहता है। तो मैं आपको दिखाऊँ कटल बोन में बहुत ज़्यादा कैल्शियम होता है, आपके बर्ड्स के लिए बहुत अच्छा है। आप एक लें, केज में हैंग कर दें, मेल भी खाएगा, फीमेल खाएगी, तो वो फीमेल का जो एग बाउंड नहीं होगा, उसमें कैल्शियम होता है ना, कैल्शियम मिलेगा बर्ड्स को, फीमेल को, तो उसमें एग बाउंड नहीं होगा, एग ज़्यादा देगी, ताकतवर कैल्शियम ताकत मिलेगी, तो एग ज़्यादा देगी, एग ताकतवर होंगे, जब बच्चे निकलेंगे तो ताकतवर निकलेंगे। तो कटल बोन झाग बोलते हैं इसको पाकिस्तान इंडिया में। तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक करें, कुछ पूछना है तो लव बर्ड बजी के बारे में कमेंट्स करें, फिर सब्सक्राइब करें, लाइक करें। खुदा हाफिज़, सी यू लेटर, बाय बाय एंड रमज़ान मुबारक। खुदा।